गुड मॉर्निंग सांगमाने आपण माने केमती अछंती मु आशा करूची आपण माने भी भलो रे थिबे आमे समस्त भलो रहचे आज मकर संक्रांति ना आज आज भात रांधिने सबू पिठा ହେଇଛି सकाळटाରେ पिठा खाइले पेट खराब ହେଇଯିବ ସେଥିପାଇଁ आज चिकेन भी ହେଇଛି चिकेन सहित पखाଳ भात आगे खाइदबा ताପରେ पिठा खाइबा।